आप सबका स्वागत है हॉलिस्टिका वेलनेस सेंटर में। आओ रोगों से लड़ें, चिरंजीवी बने। मैं प्रतिभा अग्रवाल, एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट एवं रेकी मास्टर। आज हम बात करते हैं खर्राटों की। अधिकतर लोगों को खर्राटें आती हैं। रात को सोते समय बहुत सारे लोग खर्राटे लेते हैं, तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं? बहुत ही सरल विधि है। हमारी जो हाथ की रिंग फिंगर है, दोनों हाथों की जो रिंग फिंगर है, रिंग फिंगर का जो बीच वाला जोड़ है, इस बीच वाले जोड़ को पहले हम ट्विस्ट करेंगे इस तरह से, और ट्विस्ट करने के बाद मेडिकेटेड टेप जो हमें मेडिकल स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, कम से कम इतना एक करीब लेंगे और इसको इस तरह से रखने के बाद इस पर मेथी के दाने, जिससे हम गंगा फल छौंकते हैं, सीताफल छौंकते हैं, इसको मेथी के दाने इसके ऊपर इस तरह से डाल देंगे। इस तरह से हमारी मेथी की पट्टी बन जाएगी। इसको अगर हम अपने रिंग फिंगर पर रात को सोते समय लपेटेंगे और थोड़ा सा टाइट कर देंगे, ऐसे ही दूसरे हाथ में भी हम मेथी के दाने की पट्टी को लपेट देंगे। थोड़ा सा प्रेशर दे देंगे जिससे ये दब जाए। रात को सोते समय लगाना है और सुबह को इसको हटा देना है। लगातार हम कुछ दिन करते हैं, इस तरह से लगाते हैं मेथी के दाने की पट्टी, तो हमें काफ़ी लाभ मिलता है। आप अपना इलाज इस तरह से करके देखिए, बहुत ही कारगर है ये, लाभ है इसमें और बहुत सारे लोगों को लाभ मिला है। एक बार आप भी आजमा के देखिए और अपना इलाज स्वयं करते रहिए। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट्स करिए। धन्यवाद। नमस्कार।